Hey guys, welcome back to my channel. I hope you are all good. So guys, today जो वीडियो है वो आपको टाइटल से पता चल गया होगा कि मैं वीकली वेजिटेबल्स को कैसे सेव करती हूँ और कैसे अपनी फ्रिज में इनको मैनेज करती हूँ। सो यहाँ पे मैंने डिफरेंट टाइप्स की वेजिटेबल्स ले ली हैं। अब इनको मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी और वॉश करने के बाद इनको ड्राई कर लूँगी। और यहाँ पे मैं बर्तनों वाला स्पंज यूज़ कर रही हूँ। ये स्पेशल आलू वगैरह धोने के लिए मैंने रखा हुआ है। इससे मिट्टी वगैरह जो है वो इजीली धुल जाती है और साफ़ हो जाते हैं आलू, तो मैं इसलिए इसको यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे वेजिटेबल्स ड्राई हो चुकी हैं और ये यहाँ पे नाइलर के बैग्स लिए हैं। इनमें सब वेजिटेबल्स को मैं डालूँगी और इससे वेजिटेबल्स असम्बल लेंगी और फ्रिज में रखने में भी इजी रहेगा। और यहाँ पे मैंने प्लास्टिक रैप लिया है और इसमें ब्रोकली वगैरह, बंद गोभी, इस टाइप की सारी वेजिटेबल्स को मैं इसमें रैप कर दूँगी। और यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची ली हैं। इनको मैं इस तरह डिफरेंट कंटेनर्स में इनको रख लूँगी, सेव कर लूँगी। और यहाँ पे मैंने स्प्रिंग अनियन लिया है और इसका ग्रीन पार्ट और इसका वाइट पार्ट को सेपरेट बॉक्सेस में रख लूँगी।
सो यहाँ पे मैंने एक और बड़ा सा कंटेनर लिया है। इसमें मैं टिश्यू रखने के बाद और लेट्स लीफ जो है इसमें एक एक करके रख दूँगी। और इनको मैंने सेपरेट वॉश किया है क्योंकि इनके अंदर बहुत मिट्टी होती है, तो इसलिए मैंने इनको वॉश करने के बाद लाइटली सा ड्राई करके और इस कंटेनर में रख दूँगी। और लास्ट में फिर से इसके ऊपर टिश्यू रखने के बाद इसे मैं कंटेनर को बंद कर दूँगी। सो वेजिटेबल्स यहाँ पे सब असम्बल हो चुकी है, कटिंग हो चुकी है इनकी, और अब यहाँ पे फ्रिज में इनकी मैं सेटिंग कर दूँगी। और यहाँ पे प्याज और आलू को उनके स्टैंड पे रख लिया है। यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ की हरी मिर्चें ली हैं और पेरी बाइट्स बनाने के लिए उसकी रेसिपी मैं आपके साथ जल्द शेयर करूँगी। पालक है और हरा धनिया है और अदरक लहसुन मैंने लिया हुआ है, इसको मैं पेस्ट बना के इनके क्यूब्स कर लूँगी। और मटर लिए हैं और साथ में मैंने लिए हैं ग्रीन बीन्स, इनको मैं फ्रीज़ कर लूँगी। सो गाइज़ यहाँ पे फ्रिज यहाँ पे सेट हो चुकी है और एक दफ़ा मैं आपको दिखाती जाऊँ कि मैंने कौन कौन सी चीज़ें कैसे मैनेज की हैं और इनमें क्या क्या पड़ा हुआ है। सो फ्रंट पे हरा धनिया और पालक है, लास्ट में इसमें लेटस पड़ी हुई है, हरी मिर्चें पड़ी हुई हैं और ये फ्रंट पे भी हरी मिर्चें हैं। मैं खाने में सबसे ज़्यादा हरी मिर्चें यूज़ करती हूँ रेड मिर्चों की जगह। और स्प्रिंग अनियन है और पड़ा हुआ है होममेड बटर और ऑयल पड़ा हुआ है। इसको मैं फ्राइंग के लिए यूज़ करती हूँ, चिप्स वगैरह बनाने के लिए, कोई भी चीज़ फ्राई करने के लिए। और इसको मैं बाद में स्ट्रेनर से साफ़ करने के बाद इसे फिश में रख लेती हूँ और काफ़ी देर तक जो ऑयल है वो ठीक रहता है। और ये भी डिफरेंट कंटेनर्स हैं, इनमें डिफरेंट सब्जियाँ और चीज़ें पड़ी हुई हैं। और लास्ट में यहाँ पे मैंने फ्रीज़र में सारी चीज़ें मटर वगैरह और इस टाइप की सारी चीज़ें मैंने फ्रीज़ कर दी हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई फुल वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें और अल्लाह हाफिज़।